देखिए गाइज, ये उबलते हुए केले को फेंका जा रहा है लावे के अंदर। देखिए इसका क्या हाल होता है। ये बहुत गर्म ज्वालामुखी का लावा है। गाइज वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिए। अधिक वीडियो देखने